ना अज्जू भाई का सुपर कार। अब वीडियो प्ले करते हैं, फुल एचडी में वीडियो प्ले करेंगे। ये लड़की कौन है साइड पे? ये ज्ञान गेमिंग का कार है अमित भाई। लोकेश कार, ओके समझ गया। ओके ये भी समझ गया। देख रहे हो टायर देख रहे हो तू? भाई आज मैं दुबई कब शिफ्ट हो गया भाई? अभी भी वेलकम टू दुबई। अरे रेगिस्तान में कार चला रहा हूँ, आरजीबी गाड़ी गाड़ी क्या मस्त देखो। अरे अज्जू भाई ट्रांसपेरेंट देखो। अरे अरे पूरा ट्रांसपेरेंट है वो देखो। अच्छा भाई दिख गया चेहरा। हाँ